Hi guys, we are back again with our another unboxing video, and this time we are going to unbox wireless keyboard and mouse combo HP से। हमने एक लैपटॉप भी लिया है, उसके लिए ये कीबोर्ड एंड माउस भी लिया है। तो कुछ स्पेसिफिकेशंस एंड पैकेजिंग सब देखते हैं। यहाँ लिखा है इट इज़ हाई प्रिसीजन वायरलेस कीबोर्ड एंड माउस कॉम्बो, कंफर्टेबल फ्लैट स्टाइल कीज़, spill resistance, ultra durable UV printed keys and smooth responsive cursor, full size layout। so range इसका 10 meters है and advanced settings, spill resistance है, responsive cursor। तो I always wanted a wireless keyboard मेरे पास। मैं wireless mouse तो यूज़ कर रहा हूँ, मगर मेरे को एक वायरलेस कीबोर्ड भी चाहिए था। एंड सिंस आई बॉट अ न्यू लैपटॉप आई वांटेड टू आल्सो बाय वायरलेस माउस, तो उसके साथ कीबोर्ड भी ख़रीद ले करके सोचा मैंने। एंड देन हियर वी आर विथ अ कॉम्बो ऑफ कीबोर्ड एंड माउस। सो इसका MRP 2197 है। अगेन वी परचेज्ड इट एट डिस्काउंट ऑलमोस्ट आई गेस 50% आई गेस, आई एम नॉट श्योर। सो लेट्स अनबॉक्स दिस। यहाँ पर एक स्टिकर लगा है, इसको खोलते हैं। ओ ओ ओ ओ इजी। निकल गया ये। भी इसको निकालते हैं बाहर। और इन्होंने सेल भी दिया है इसके लिए, माउस के लिए 3 सेल दिया है, और इसका वो कनेक्टर USB टाइप कनेक्टर भी दिया है। इन्होंने 3 सेल दिया है इसके लिए, माउस के लिए। तो माउस देखते हैं। पैकेजिंग तो उतना कुछ खास नहीं लग रहा है, HP का माउस है। तो लुक्स कूल, लुक्स ग्रेट। निकालते हैं इसको बाहर। देख सकते हैं इसको। यहाँ पर टेक्सचर कुछ है, अच्छा एकदम बढ़िया सा टेक्सचर कुछ दिया है इन्होंने। ओके एंड यहाँ इसके इस साइड भी पता नहीं है कुछ। आई थिंक द डिज़ाइन इटसेल्फ इज़ लाइक दैट, मैट फिनिश है। I don't know what this CPI means। कंफर्टेबल है, लुक्स ग्रेट। तो इसको पता नहीं ये क्या चीज़ है। आई थिंक टू कीप दिस इनसाइड इन्होंने दिया गया। अच्छा, इसको ऐसे बिठा सकते हैं और निकाल भी सकते हैं। हियर वी गो। एंड देन कुछ 3 सेल दिया है इन्होंने। तो इसका ये छोटा सा लग रहा है। नॉर्मली दूसरे वायरलेस माउस में थोड़ा बड़ा आता है। ये सेल भी मैं पहली बार देख रहा हूँ, ये कंपनी कभी सुना नहीं। TC बेस्ट। ओके, अभी कीबोर्ड भी देख लेते हैं जल्दी। कीबोर्ड कुछ इंस्ट्रक्शन दिया है, इंस्ट्रक्शन मैनुअल कीबोर्ड के लिए। खोलते हैं इसको। कुछ इसका USB कुछ नहीं होगा शायद। कीबोर्ड सेटअप, टर्न ऑन योर कंप्यूटर, प्लग द USB रिसीवर इनटू अ USB पोर्ट। USB रिसीवर कहाँ है इसका? Where's the USB रिसीवर मैन? यहाँ कुछ दिया है क्या? पता नहीं यार। ये बैकलिट तो नहीं है। कीज तो बहुत स्मूथ है। इसको यहाँ पर इन्होंने ये स्टैंड भी दिया है, इसको ऐसे रख सकते हैं कंफर्टेबली। वेयर इज द USB रिसीवर? नॉट गेटिंग इट। ओके एंड यहाँ बैटरी का परसेंटेज दिखाएगा शायद, बैटरी का। कुछ गाइड दिया है, यूज़र मैनुअल।
अच्छा, ये USB आई थिंक इज़ फॉर बोथ कीबोर्ड एंड माउस। तो USB जो है कीबोर्ड एंड माउस के लिए एक ही USB है। ओह, दैट्स रियली गुड। अच्छा, okay, you can see the user manual. Let's keep that away. वारंटी भी है इसका। That was the unboxing of our wireless keyboard and mouse combo of HP. Don't forget to subscribe our videos and watch other videos. Till then, see you. Bye.